लोड वॉशिंग मशीन का ड्राम चेंज कर रहे हैं, जिसकी जो वॉशिंग बकेट है उसमें दिक्कत आ गई है। तो इसके लिए आए हुए हैं हम जीवन पार्क। अभी इसको पूरा असेंबल करके वापस से फिट करेंगे। दोनों के दोनों लगे हुए हैं क्योंकि पेच बहुत सारे हैं जो कसने हैं। ये है सैमसंग की वॉशिंग मशीन है। काम करने के बाद कंप्लीट वीडियो दिखाते हैं आपको।